सूरत के मौसम में बदलाव। सुबह सुबह सूरत में बेमौसम मॉनसून। ठंडी हवाओं के साथ मॉनसून ने किसानों की चिंता बढ़ा दी। मौसम विभाग के अनुमान के बाद सूरत में बेमौसम मॉनसून, किसानों की फसलों को नुकसान का डर। शहर के कई इलाकों में बारिश हुई। सुबह सुबह हुई बारिश से शादी के टेंट भी भीग गए। बारिश की वजह से कई शादियों में रुकावट आए। ताज़ा खबर देखने के लिए देखते रहे स्टार न्यूज नेटवर्क। जय हिंद, जय भारत।